अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? सब ठीक है? जब भी मेरी फर्स्ट वीडियो आपका वीवर्स ये पिंडी का नाला नई है और यहाँ पे इमदादी टीमें भी थी जो कि रेस्क्यू के लिए आई हुई थी। किसी भी हादसे को पेश नज़र रखते हुए यहाँ पे टीमें ऑलरेडी मौजूद थी। पाक फौज न्यूज़ चैनल 1122 यहाँ पर मौजूद थे। हम सब इनका शुक्रिया अदा करते हैं। लई भर गई है भाई, स्कूटर बाज रहे थे इधर बार बार।